तो यूक्रेन लगातार रूस पर हमले कर रहा है, लेकिन अब यूक्रेन के टारगेट पर वो ठिकाने हैं जहां एक धमाके से रूस को बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। यूक्रेन के हमलों के बाद एक बार फिर रूस की सरकारी मीडिया ने यूक्रेन के मददगारों को एटमी हमले की धमकी दी है। पुतिन के क्रोध की वजह है अमेरिका और यूरोप से यूक्रेन को मिलने वाली मदद। माना जा रहा है कि यूरोप रूस पर बड़े हमले की प्लानिंग में है ताकि पुतिन ट्रंप के कहने पर समझौते के लिए तैयार ना हो। दावा यह भी किया जा रहा है कि ट्रंप रूस में बड़े हमले करवाकर पुतिन पर दबाव बनाना चाहते हैं ताकि पुतिन अपने मिशन को कामयाब बनाने की जिद छोड़ दे। चंद दिनों पहले तक डोनेट्स्क पर संपूर्ण कब्जा बेहद आसान नजर आ रहा था। यूक्रेन बहुत लाचार और बेबस नजर आने लगा था। कुछ दिनों पहले तक हर दिन रूसी सेना कई किलोमीटर के इलाके पर कब्जा कर रही थी। लेकिन अब हालात बदल चुके हैं। रूस के मॉस्को पर लगातार हमले हो रहे हैं। ड्रोन हमलों से रोस्तोव दहल रहा है। हथियार फैक्ट्री और एयरबेस पर हमले हुए हैं। रूस पर हर रात ड्रोन की बरसात हो रही है। एक तरफ धमाकों से यूक्रेन ने युद्ध में वापसी करने का संकेत दिया है, तो दूसरी तरफ अमेरिका और यूरोप से आ रही खबरें पुतिन को बेचैन कर रही हैं। यूक्रेन को जल्द पैट्रियट का कवच मिलेगा। अमेरिकी हथियारों का जखीरा आएगा। यूरोप से कई हथियार यूक्रेन भेजे जा रहे हैं। ब्रिटेन में परमाणु हथियारों की वापसी हुई। हर नए दिन के साथ रूस के नुकसान का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। ज़ेलेंस्की ने धमकी दी है कि रूस के एक भी हथियार कारखाने को सलामत नहीं रहने देंगे। यूक्रेन ने एयरपोर्ट को टारगेट किया है। यूक्रेन ने रेल रूट को निशाना बनाया है। हाइपरसोनिक मिसाइल फैक्ट्री टारगेट पर है। तेल संयंत्र भी यूक्रेन के निशाने पर है और सबसे अहम कर्च ब्रिज को भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश हो रही है। यूक्रेन से हो रहे हमले और ज़ेलेंस्की की धमकी ने सिर्फ रूस को बहुत बड़ा नुकसान नहीं पहुंचाया है, बल्कि इसे पुतिन के लिए सीधी चुनौती भी माना जा रहा है। यही वजह है कि रूस से एक बार फिर एटमी धमाके की धमकी आई है। रूस की सरकारी मीडिया के जरिए धमकी आई है। जर्मनी और ब्रिटेन पर एटमी हमले की मांग की गई है। RS-28 सरमत और पोसाइडन की याद दिलाई गई है। जर्मनी, ब्रिटेन जैसे देशों को मिटा देने की अपील की गई है। पुतिन के डोनेट्स्क प्लान को भी पूरा नहीं होने देने का मिशन शुरू हो गया है। एयर डिफेंस को नष्ट करने के बाद यूक्रेन यहां हवाई हमले कर रहा है। यूक्रेनी सुखोई 27 ने डोनेट्स्क में रूसी सेना के ठिकानों पर जबरदस्त बमबारी की शुरुआत कर दी है। डोनेट्स्क में रूसी सेना के हथियार गोदाम नष्ट हो गए। रूसी सेना के वाहनों को निशाना बनाया जा रहा है। रूसी सेना के कमांड सेंटर पर भी बमबारी की गई। यूक्रेनी सीमा के करीब बेलगोरोद में यूक्रेन ने एक एयर डिफेंस को नष्ट कर दिया। बेलगोरोद में रूस ने S-300 की तैनाती की थी ताकि यूक्रेन के ड्रोन हमले को नाकाम किया जा सके। बेलगोरोद में S-300 के साथ एक रडार को भी नष्ट कर दिया गया। रूस ने बेलगोरोद में नेबो M रडार की तैनाती की थी। इसके अलावा एक बिग बर्ड रडार स्टेशन को भी जला दिया गया। यूक्रेन ने फिलहाल रूस की राजधानी को प्राइम टारगेट बना लिया है। मॉस्को के साथ ही रूस के एक अहम एयरबेस और रेलवे स्टेशन पर हमला किया गया है। दोनों रूसी सेना की सप्लाई के लिए बेहद अहम थे। तो यूक्रेन ने रूस के रोस्तोव में मिलेरोवो एयरबेस पर हमला किया। स्थानीय लोगों ने एयरबेस पर 10 धमाकों की आवाज सुनी। यह हमला बेहद अहम है क्योंकि मिलेरोव रूस का रणनीतिक एयरबेस है। इसी एयरबेस से पूर्वी यूक्रेन में सैन्य सप्लाई होती है। दक्षिण यूक्रेन में सेना को हथियार और रसद पहुंचाने के लिए भी मिलेरोवो एयरबेस का इस्तेमाल होता है। 23 दिसंबर 2024 में भी यूक्रेन ने इस एयरबेस को निशाना बनाया था। रोस्तोव में यूक्रेन ने रेलवे स्टेशन पर भी ड्रोन हमला किया, जिसकी वजह से रोस्तोव में रेल रूट कई घंटे बंद रहा। रोस्तोव में हथियार सप्लाई का सेंटर बनाया गया था।
यूक्रेन ने हमले की वजह से यूक्रेन के 24 घंटे से अधिक 135 ट्रेनों का रास्ता रुका रहा। पुतिन मान रहे हैं कि यूक्रेन के हमले यूरोप की नई रणनीति का हिस्सा है। रूसी खुफिया रिपोर्ट के मुताबिक यूरोप और अमेरिका से इंटेलिजेंस इनपुट यूक्रेन तक पहुंचाई गई है। रूस की किंजल मिसाइलों की फैक्ट्री की डिटेल है, ओरेशनिक मिसाइलों के कारखानों की लोकेशन है, दोनों मिसाइलों के गोदाम की जानकारी दी गई है। रूस अपनी ताकतवर मिसाइलों के बल पर ही यूरोप को धमकाता रहा है, इसलिए माना जा रहा है कि रूस की शक्ति को खत्म करने का मिशन शुरू किया जा रहा है। रणनीति पुतिन पर दबाव बनाने की भी है। रूस को हमलों से बड़ा नुकसान पहुंचाने की तैयारी है। पुतिन को दबाव में लाने की हर मुमकिन कोशिश होगी। अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप पुतिन को वार्ता के लिए मजबूर करने की कोशिश में है। रूस बार बार अपने मिशन को पूरा करने की बात कर रहा है। अंदाजा यही है कि पुतिन यूक्रेन के एक बड़े हिस्से पर कब्जा चाहते हैं और जब तक वार्ता नहीं होती, पुतिन वार्ता के लिए तैयार नहीं होंगे। यूरोप अब रूस के वर्ल्ड वॉर की धमकी का जवाब भी दे रहा है। ब्रिटेन में परमाणु हथियार रूस की धमकी का ही जवाब है। रोमानिया में एयर डिफेंस की तैनाती भी रूस को जवाब है। यूरोप के देश ब्रिटेन के साथ नया ग्रुप बनाने जा रहे हैं। इसके साथ ही कई विदेशी कंपनियां यूक्रेन से साझा तौर पर हथियार बनाने और विकसित करने की डील कर रही हैं। संकेत यही है कि रूस की परमाणु धमकी के आगे झुकने की जगह उसे जवाब देने की तैयारी यूरोप से शुरू हो चुकी है। पुतिन पर दबाव बढ़ाने के लिए क्रीमिया मिशन की शुरुआत कर दी गई है। तो यूक्रेन का हौसला बेहद बढ़ चुका है। काला सागर के ऊपर 35 ड्रोन से हमला किया गया, जिसे नाकाम कर दिया गया। क्रीमिया पर हमले की बड़ी कोशिश नाकाम रही। रूस ने एयर डिफेंस से सभी हमलों को नाकाम कर दिया। माना जा रहा है कि यूक्रेन ने कर्च ब्रिज पर धमाके का मिशन शुरू किया है। क्रीमिया पर कई दिनों से लगातार हमले हो रहे हैं। यूक्रेन के निशाने पर रूसी हथियार ठिकाने हैं, तो वहीं अब सेना के सीनियर अफसरों की भी रहस्यमय मौतें हो रही हैं। माना जा रहा है कि यूक्रेनी खुफिया एजेंसी रूस में कई बड़े सैन्य अफसरों को खत्म करने का मिशन चला रही है। रूसी एलीट गार्ड के जनरल की रहस्यमय मौत हो गई है। मेजर जनरल अलेक्जेंडर कॉर्नेव वॉर में अहम भूमिका निभा रहे थे। ज़ेपोरिज़िया और खेरसोन में कॉर्नेव के नेतृत्व में युद्ध हो रहा था। रूस इसे यूक्रेन की साजिश इसलिए मान रहा है क्योंकि यूक्रेन ने मेजर जनरल अलेक्जेंडर कॉर्नेव पर कई आरोप लगाए थे। यूक्रेन का दावा था कि कॉर्नेव ने लोगों को किडनैप किया और टॉर्चर किया। कॉर्नेव ने ज़ेपोरिज़िया और खेरसोन में कई यूक्रेनियों की हत्या की थी। ब्यूरो रिपोर्ट, TV9, भारतवर्ष।